नमस्कार, मैं हूं कंचन कुमार और आप देख रहे हैं लाइव टीवी समाचार लोकतंत्र की आवाज। एक नजर दिन भर की कुछ खास खबरों पर। सुल्तानपुर ब्रेकिंग। जम्मू कश्मीर भारत का भिन्न अंग बनने की खुशी में चौक में जश्न का माहौल। भाजपा युवा स्थानीय लोगों ने फोड़े पटाखे, बांटी मिठाइयां। शहर समेत तहसील व ब्लॉक मुख्यालयों पर भी लोगों ने मनाई खुशी। धारा 370 खत्म होने व जम्मू कश्मीर को अन्य राज्यों की तरह सामान्य दर्जा मिलने पर लोगों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जताया आभार। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, तब तक बने रहिए हमारे साथ। देखते रहिए लाइव टीवी समाचार लोकतंत्र की आवाज। फिर हाजिर होते हैं आपके सामने।